जो बच्चे रहते हैं छोटे छोटे, उनको बार बार सर्दी खांसी आती है और रिकरेंट एनवायरनमेंट चेंज होने के बाद भी रिकरेंट ये चीजें होती है। तो इसे मैं कुछ आयुर्वेदिक दवाई आपको बोलने वाला हूँ, जैसे कि लक्ष्मी विलास रस नारदी है, ये दो दो गोली सुबह शाम देना चाहिए। लक्ष्मी विलास नारदी ये दवाई इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए होती है। दूसरा, बार बार जो जिनको फीवर होता है या बुखार आता है उसके लिए त्रिभुवन कीर्ति रस, ये दो दो गोली देना चाहिए सुबह शाम। और एक रहता है जो कफ केतु रस नाम की एक दवाई रहती है, तो उससे कफ बहुत कम होता है, तो ये भी दो दो गोली देना चाहिए। इससे बार बार होने वाली सर्दी खांसी ये जरूर कम होती है। नमस्ते।